चलिए अनबॉक्स करते हैं अपनी आईसी मॉड्यूल्स। चलिए अनबॉक्स करते हैं अपनी मॉड्यूल्स। ये है ग्रुप 1 पेपर 1 JIGL। ये ग्रुप 1 पेपर 2 कंपनी लॉ। ये है ग्रुप 1 पेपर 4 कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट। ये है हमारा ग्रुप 2 पेपर 7 टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस। ये हमारा ग्रुप 1 का पेपर 3 सेटिंग अप, जो पहले SBEC का अब SBILL हो गया है। फर्स्ट मॉड्यूल मतलब फर्स्ट ग्रुप में हमारे 4 सब्जेक्ट्स GIGL, कंपनी लॉ और सेटिंग अप और FM। और हमारे सेकंड मॉड्यूल मतलब सेकंड ग्रुप में हमारा कैपिटल और सिक्योरिटीज लॉ, इकोनॉमिक्स और टैक्स लॉ। मतलब जो हमारे फर्स्ट मॉड्यूल में टैक्स होता था हमारे सेकंड मॉड्यूल में। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ऐसे ही मिलते रहेंगे CS से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। टिल नाउ, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।